हाँ भाई, सोचो जरा, अगर तुम्हारी नाक बैंड हो जाए या गला खराब हो तो क्या करते हो? एक जबरदस्त छींक या खांसी। लेकिन गिराफ्स के साथ ये सीन नहीं होता। इनकी गर्दन इतनी लंबी होती है कि प्रेशर बिल्ड ही नहीं होता और ये कभी प्रॉपरली छींक या खांसी नहीं मार सकते। मतलब सोचो, अगर किसी गिराफे को एलर्जी हो जाए तो बस मुंह खोल के ऑकवर्ड सी शेप बना लेगा पर आवाज नहीं निकलेगी। एकदम साइलेंट स्ट्रगल। अगर ये फैक्ट सुन के तुम भी गिराफेस को नए नजर से देख रहे हो तो लाइक और शेयर करो, वरना अगली दफा जब तुम्हें छींक आए, गिराफे दूर से तुम्हें जल्दी से देख रहा होगा।